अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की सेकंड इलेक्ट्रॉनिक्स पे वीडियोस अपलोड हो रही है, तो इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कल से कि 2 वीडियो ऑफर टाइम पे और एक इलेक्ट्रॉनिक्स पे लाजमी अपलोड की जाए, ताकि आप लोगों के ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स को कवर किया जाए। तो आज की वीडियो में हमारे पास इधर 3 चीज़ें हैं। एक हमारे पास डॉलर्स की फुल साइज़ की जो है वो फ्रिज आपको मिल जाएगी। देन आपको एक अदद कुकिंग रेंज मिल जाएगा और एक आपको iPhone 6 मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में ये 3 चीज़ें हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है यार, अगर आप लोग चैनल पे न्यू आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पे क्लिक करें, ताकि आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन फ़ौरन मिलता रहे। यहाँ पे हम बहुत सारी ऑफ़र्स पे, इलेक्ट्रॉनिक्स पे वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अपने फ्रिज की, डी फ्रीज़र कह रहा हूँ, फ्रिज की, डॉलर्स की फ्रिज और फुल साइज़ में किसी किस्म का कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। बेहतरीन फ्रिज है। कंडीशन वाइज आप देख सकते हैं किसी किस्म को कोई, बाकी उन्होंने जो फ्रंट पे स्ट्रीकिंग काफ़ी ज़्यादा की हुई है उसकी खैर है, बस चलने के लिहाज से कोई भी इसमें एक भी फॉल्ट नहीं है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, उन्होंने पिक्स भी काफ़ी हद तक क्लियर दिखाई हैं। इसमें डॉलर्स की फुल साइज़ का फ्रिज है। अगर प्राइस रेंज की बात करें तो 35,000 रुपये इनकी डिमांड है। फाइनल प्राइस नहीं है, आप लोग प्राइस की बात कर सकते हो। इस टाइम ये गुजरात में मौजूद है और गुजरात वाले ही इसको परचेज़ कर सकते हैं। अगर कोई अदर साइड से वीडियो देख रहा है, अगर वो पसंद करता है या वो परचेज़ करना चाहता है, तो नंबर फिर भी मेरे से मिल जाएगा, मैं दे दूँगा। दूसरे नंबर पे है हमारे पास iPhone 6 ओवरऑल कंडीशन के लिहाज से ठीक है। सिर्फ़ और सिर्फ एक प्रॉब्लम है जो कि फिंगरप्रिंट का प्रॉब्लम है, और ये अक्सर फ़ोन में सेंसर का प्रॉब्लम है, होम बटन का प्रॉब्लम नहीं है, जो कि आईफोन के अक्सर फ़ोन में ये प्रॉब्लम होता है। ये इस टाइम 16 GB में मौजूद है। एसेसरी की बात करूँ तो एसेसरी इसके साथ कोई भी नहीं है, चार्जर हैंड फ्री डब्बा कुछ भी नहीं है, सिर्फ किट है फ़ोन की। और प्रॉब्लम मैंने आपको बता दिया, सेंसर का है। 16 GB में iPhone 6 आपको ये मिल जाएगा। बाकी बैटरी हेल्थ वगैरह की आप जाके चेक करके अच्छी तरह चला के, कैमरा वगैरह बाकी चीज़ें, यही मैं कहता हूँ कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ आप परचेज़ करने जा रहे हैं तो लाजमी किसी ऐसे बंदे को साथ लेके जाएं जो एक्सपीरियंस वाला बंदा हो, ताकि आप लोगों को कोई भी चीज़ अगर आप परचेज़ करें तो आपको प्रॉब्लम ना हो। अगर आपको प्रॉब्लम होगी बाद में तो आप फिर मुझे भी बुरा भला कहेंगे और खुद को भी कोसेंगे, तो ये मज़े की बात नहीं है यार। तो इस टाइम इसकी जो प्राइस है वो 16,000 रुपये है, ठीक है। और इस टाइम ये हैदराबाद में मौजूद है, तो हैदराबाद वाले परचेज़ कर सकते हैं। नंबर वगैरह आपको मेरे से मिल जाएगा। आखिरी नंबर पे है हमारे पास कुकिंग रेंज, जो कि 5 बर्नर के साथ आपको मिलेगा। प्राइस के लिहाज से बहुत मुनासिब है। कंडीशन A1, मतलब कि आप कह सकते हैं जस्ट लाइक न्यू, आप कह सकते हो। मुझे तो ऐसा लग रहा है, जो पिक्स ली गई हैं वो थोड़ी सी ब्रल और धुंधली धुंधली, जिसे हम कहते हैं ना, धुंधली धुंधली पिक्स ली गई हैं इसकी। अच्छे फ़ोन से अगर पिक्स ली जाती तो मैं कहता क्या ही बात थी। इस कुकिंग रेंज की बहुत साफ़ सुथरी कंडीशन में मौजूद है। तो 9,500 रुपया इस कुकिंग रेंज का मांग रहे हैं वो, और लाहौर में ये मौजूद है। तो लाहौर वाले इस कुकिंग रेंज को परचेज़ कर सकते हैं। लाहौर से ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कमेंट्स हैं कुकिंग रेंज के लिए ही। लोग मुझे व्हाट्सएप पे भी मैसेज करते हैं, मेरे ऑफ़र टाइम पे भी आगे मुझे मैसेज करते हैं। तो लाहौर वाले परचेज़ कर सकते हैं। 9,500 मांगा हुआ है, तो प्राइस थोड़ी सी मुनासिब कर लेगा। फ़ोन पे आप बात करेंगे तो इंशाल्लाह। नंबर वगैरह आपको मेरे से मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर एक वीडियो को लाइक करके शेयर कर दिया करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मुझे दुआओं में लाजमी याद रखें। खुदा हाफिज़।